आज हम बात करेंगे हमारे शरीर के तीसरे एवं अंतिम दोष कफ दोष के बारे में। कफ अर्थात बलगम पृथ्वी और जल के तत्वों से मिलकर यह कफ दोष बनता है। कफ दोष हमारे शरीर के लिए वात और पित्त दोषों से ज़्यादा मतलब रखता है। कफ हमारे दोनों दोषों को अर्थात वात एवं पित्त दोनों को नियंत्रित रखता है। इसके असंतुलन से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। मानसिक एवं शारीरिक कार्यों में गिरावट आ जाती है। कफ के गुण में रोग प्रतिरोधक क्षमता, कार्य करने की शक्ति, ज्ञान क्षमता यह सब आता है। अर्थात अगर आपका कफ संतुलित है तो आपके बाकी दोनों दोष भी संतुलित रहेंगे, और अगर आपका कफ असंतुलित है तो आपके बाकी दोनों दोष वात एवं पित्त भी असंतुलित हो जाते हैं। कफ का मुख्य स्थान होता है हमारा पेट एवं छाती। इसके साथ साथ गर्दन, सिर, हड्डियों के जोड़ यह सब भी कफ के स्थान हैं। अगर हम कफ को नियंत्रण में रखते हैं तो हमारे शरीर के दोनों दोष भी नियंत्रित रहते हैं। तो ये था कफ दोष के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।